और अब वक्त हो गया है स्वामी जी लोगों के सवालों को शामिल करने का। हम तक बहुत सारे सवाल अलग अलग प्लेटफॉर्म्स के ज़रिए रोज़ाना पहुंचते हैं और हम कोशिश करते हैं कि उनमें से ज़्यादातर सवाल आपके सामने रखे जाएं। जब लोग आपको देख करके ठीक हो जाते हैं तो आपके मुंह से अपना नाम सुन करके भी बहुत सारे लोगों की बीमारी ठीक हो जाती है। और पहला सवाल स्वामी जी रवि का है और ये सवाल हम तक सोशल मीडिया के ज़रिए पहुँचा है। स्मोकिंग की वजह से बहुत उनको खांसी आती है और स्मोकिंग छोड़ नहीं पा रहे हैं, तो उनकी स्मोकिंग आज आप छुड़वा दीजिए। तो देखो, स्मोकिंग का एक तो नशे बता दिया था, दो नशे मुलठी और जो गाय का घी वाला। और जिनको ये बहुत ज़्यादातर है ना खांसी, ये खांसी के लिए और ब्रेन और नर्वस सिस्टम के लिए भी, जिनको सिर में दर्द रहता है, हाथ कांपते हैं, तो ये ज्योतिषमती का नशे ले लिया, अभी हरिद्वार से मंगवा लेंगे। जिनको बहुत ज़्यादा ये शरीर में कमजोरी आ गई, तो हमने एक आयु प्राइम भी एक अल्टीमेट चीज़ तैयार की है। ये एक कैप्सूल सुबह खा लो, 1 साल में मात्र 1 महीने तक खा ले जो, तो जिंदगी 100 साल तक कभी उसको शरीर में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। इसमें 1 ग्राम स्वर्ण है, 12 ग्राम इसमें मोती है, 4 ग्राम चांदी और 100 मिलीग्राम इसमें हीरा है, आयु प्राइम। खैर, अब ये स्वासारी प्रवाही, स्वासारी वटी या स्वासारी जो गोल्ड है, ये ले लेते हैं और कंठामृत चूस लेते हैं, तो खांसी पूरी तरह खत्म हो जाती है। दिव्य पेय भी दिन भर गर्म पानी पिए दिव्य पेय का, तो पूरी तरह से खांसी ठीक हो जाएगी एकदम 100%। एकदम उसका सॉल्यूशन है, ठंडा पानी ना पिए बताइए। और हो सके तो थोड़ी दिन खजूर कल्प कर लें, और भूख लगे ज़्यादा ही तो चने की रोटी खा लें। तो ये कितना ही भयंकर कफ, कोल्ड, अस्थमा और रेस्पिरेटरी सिस्टम पूरा ध्वस्त हो गया 80-90%, तो भी वापस ठीक हो जाएगा मेरे भाई हुसैन जी। स्वामी जी, रवि के बाद अगला सवाल आनंद का है। आनंद का कहना है कि दाएं हाथ से 2 या 3 सेकंड से ज्यादा देर तक कुछ भी पकड़ने से उंगलियां कांपने लगती हैं, ट्रेम्बलिंग होती है। तो कौन सा योग करें, प्राणायाम करें जिससे उंगलियां कांपने की परेशानी दूर हो जाए? तो आनंद में रहेंगे। ये जो हमने अभी थोड़ी देर पहले बताया था ना, पार्किंसंस के लिए न्यूरोग्रीट, इम्यूनोग्रीट, मेधावटी, अश्वगंधारिष्ट, सारस्वतारिष्ट और मेधाक्वाथ भी पी सकते हैं। ये बड़ा अच्छा होता है इसके लिए। और ये इससे ज्योतिषमती से नशे भी कर लें। तो ये मात्र रवि और आनंद की बात नहीं है। जिन लोगों को भी ये आज जो प्रश्न आ रहे हैं, उसी तरह के ज़्यादातर प्रश्न हैं कि ड्रग एडिक्शन से, अल्कोहल से, लीकर आदि से जो शरीर में नुकसान होते हैं, उसको कैसे हम दूर कर सकते हैं योग आयुर्वेद से। तो जो उपाय हमने रवि आनंद की बताया, वो सबके लिए लागू होता है।